तो इस बहन जी सलाद खाने की कोशिश कर रही है। सलाद पहले खा रही है, साथ में चुकंदर है और लेटस है और अब मिर्ची खा रही है। मज़ेदार सी मिर्ची है। मिर्ची खाने के बाद उन्होंने कीवी खाई और कीवी खाने के बाद ये कुछ लगता है मोमो ट्राई करेंगी। मोमोज तो मुझे बड़ी पसंद लगते हैं। मोमोज खाने के बाद अब ये एवोकाडो ट्राई करने की कोशिश करेंगी। देखते हैं कि एवोकाडो के बारे में इनका क्या ख्याल है। और इन्होंने सारे मोमो खा लिए। अभी मोमो खाने के बाद इन्होंने अमरूद खाया करते। अमरूद खाने के बाद ये अंडा खा रही है और अंडा इन्होंने मज़ेदार सा डबल गड्डी वाला अंडा खा लिया है। और अब ये घर का अंडा खाने के बाद अब ये क्या ट्राई करने वाली है देखते हैं। जनाब अब ये डबल रोटी खा रही है, यानी कि ब्रेड खाने की कोशिश कर रही है। ब्रेड खाने के बाद इन्होंने मज़ेदार सा केक उठा लिया और ये केक खा रही है। और केक को देखकर तो मुँह में पानी आ गया और आखिर में ये फंडा। हाँ भाई, इनके बारे में क्या ख्याल है? ओह माय गॉड, इनको तो बहुत ही भूख लग रही है। ये तो खा रही है कुछ सालन लग रहा है, कुछ ये चिकन का और प्याज भी खा रही है साथ में और ड्रमस्टिक भी खा रही है। कोरमा लग रहा है मुझे तो ये। साथ में कुछ वाइट वाइट सा रखा हुआ है, इनके साथ लग रहा है कि चावल है और ये बड़ी तेजी से खा रही है। लग रहा है किसी को भी नहीं देंगी, इनको तो बहुत ही भूख लग रही है और स्पीड में लगी पड़ी है।